بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله القادر المقتدر القدير والصلاة والسلام على السيد البشير النذير وعلى آله وأصحابه ووارث حاله الأمين المكين محيي الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْأَمِينُ الْكَرِيمُ الرَّؤُوفُ الرَّحِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى مُخْبِرًا وَآمِرًا تَكْرِيمًا لِحَقِّ نَبِيِّهِ وَتَعْظِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى اله واصحابه ووارثه عليه وعلى من لديه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله اللہ تبارک و تعالی کا فضل و احسان کہ اس نے ہمیں اپنی مقدس کتاب پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس کتاب کو پڑھ کر صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. کل تک جو تفسیر ہوئی اس میں بنی اسرائیل کے پر کیے جانے والے انعامات اور احسانات اور ان کو دی جانے والی نعمتوں کا ذکر تھا, اور اس کے بدلے بنی اسرائیل کی نافرمانیوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتاری گئی چیزوں اور نعمتوں کا شکر نہ کرنا, اور اپنے پیغمبر یعنی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشان کرنا, اور دیگر انبیاء کو ناحق قتل کر دینا, شہید کر دینا, جس کا سبب وہ قوم خود بھی نہیں جانتی تھی کہ کیوں شہید کیا. تو اس سب کا ذکر ہوا, پھر ان کی سزائیں جو ان کو دی گئیں, ان پر غربت ڈال دی گئی, ان کو ذلت دی گئی, پھر وہ دھتکارے ہوئے بندروں کی طرح انہیں بنا دیا گیا, بندر بنا دیا گیا, یہ سب ہوتا رہا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسرے واقعے کی طرف ارشاد فرماتا ہے کہ جو گائے کا واقعہ ہے, جس کے نام پر اس سورت کا نام سورہ بقرہ رکھا گیا, البقرہ یا بقرۃ گائے کو کہتے ہیں عربی میں. اب یہاں سے وہ قصہ شروع ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. اب یہاں یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جو یہ قتل ہو گیا تھا, اب یہ نہیں پتہ چل رہا تھا کہ کس نے قتل کیا ہے, تو یہ کیسے پتہ چلے کس نے قتل کیا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ گائے ذبح کرو, پوری تفصیل اس کی آئے گی آگے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما رہا ہے, اور یاد کرو, یہ سب باتیں اسی پہ چل رہی ہیں, یاد کرو ہماری نعمتوں کو. اب دیکھیں ان کی قوم کے چوروں کو پکڑنے کی ترکیب بھی اللہ بتا رہا ہے. کتنا بڑا احسان ہے کہ آپ کو نہیں پتہ چل پایا کیا کہ کس نے یہ غلطی کی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ترکیب بتا دی کہ گائے ذبح کرو, ابھی دیکھو پتہ چل جائے گا کون ہے قاتل. اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ گائے ذبح کرو, قالوا وتتخذون حزوا, تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین, تو حضرت موسیٰ نے فرمایا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اور پناہ چاہتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں, یعنی میں اس بات سے کہ میں جاہل ہو جاؤں اللہ کی پناہ اختیار کرتا ہوں, اس کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہل نہ ہو جاؤں. قال ان اکون من الجاہلین, قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما ہیا. اب جب یہ انہوں نے حضرت موسیٰ کے تیور دیکھے کہ حضرت موسیٰ ان سے مذاق نہیں کر رہے ہیں, اور نبی کسی سے مذاق کرتے بھی نہیں, اس طرح کا دین پہنچانے میں اللہ کا حکم بتانے میں کوئی مذاق تھوڑی کرتا ہے کوئی نبی. یہ کسی گمراہ اور بے دین لوگوں کے عقیدے ہوں گے کہ نبی مذاق کرتے ہیں, دین پہنچانے میں اسفل رہ جاتے ہیں اور دین صحیح سے پہنچا نہیں پاتے. یہ گمراہ لوگوں کے, یہ بے دین لوگوں کے عقیدے ہوں گے. مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء اللہ کا حکم پہنچانے میں کوئی غلطی نہیں کرتے, کوئی مذاق نہیں کرتے, کوئی کھلواڑ نہیں کرتے, کوئی غیر ذمہ دارانہ حرکت ان سے سرزد نہیں ہوتی جب اللہ کا پیغام کسی کو پہنچاتے ہیں, تو وہ معصوم ہیں ان سب چیزوں سے.
तो जब ये इन्हें पता चल गया बनी इसराइल को कि ये हजरत मूसा मजाक नहीं कर रहे हैं, आप देखें जरा कौम की मेंटेलिटी आपको समझ में आई इस आयत से, यानी तुम्हारा नबी वो नबी कि जो अल्लाह जिससे कलाम करता हो, अल्लाह जिस नबी से कलाम करता हो हजरत मूसा जिनसे अल्लाह की बात होती हो, उस नबी से तुम कोहेतूर पे जाकर देख चुके हो, कोहेतूर पे जा चुके हो हजरत मूसा के साथ और वहां मर गए और फिर जिंदा होकर इतना सब कुछ होने के बाद हो गया। अब जब हजरत मूसा तुमसे कह रहे हैं कि अल्लाह का हुक्म दिया, देखिए वाइस काला मूसा ले कौम ही, जब हजरत मूसा ने अपनी कौम से कहा, क्या कहा, इन अल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहू बकरा, कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता, बेशक बेशक ताकीद के साथ, इन अल्लाह बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम गाय ज़बह करो, एक गाय ज़बह करो। जब इतना कहा तो अब क्या कह रही है कौम, कालू व तत्तखिज़ूना हुज़्बा, तो बनी इसराइल यहूदी कहने लगे, मूसा क्या तुम हमारे साथ मजाक कर रहे हो? अब फिक्र समझ में आई यहूदियों की, बनी इसराइल की फिक्र समझ में आई आपको कि यह अपने नबी को अभी भी उन पर उनको सच्चा नहीं मान के चल रहे, उनकी बातों को अभी भी इन्हें ये शक है कि शायद मजाक कर रहे हो। गाय ज़बह करने वाली क्या बात है भाई, इसमें क्या मजाक कर रहे हैं आप हमारे साथ? जब उन्होंने इतनी बड़ी बात कही, जब हजरत मूसा ने कहा आऊज़ु बिल्लाही अन अकूना मिनल जाहिली, मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूं कि मैं जाहिल होने से, तब इन्हें लगा कि बात तो सही है। तो अब इन्होंने देखी क्या पाला बदला, कालू दो लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया, तो उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे कि वो गाय कैसी है। अब यहां सवाल शुरू कर दिया भाई, सीधी सी बात कही थी कि एक गाय ज़बह कर दो, एक गाय ज़बह कर देते, पहले तो माने नहीं इस बात को, कहा कि मजाक कर रहे हैं आप, फिर जब लगाओ कि बात संजीदा है तो फिर अब टाल मटोल के भाई गाय कैसी हो जरा उसका बता दीजिए कैसी गाय। अब कायदे बढ़ाते जा रहे हैं अपने लिए खुद। अभी तक इस आयत तक अल्लाह तबारक व तआला ने ये कुछ नहीं कहा था कौन सी गाय कैसी गाय किस उम्र की किस रंग की कैसी, कुछ नहीं, सिर्फ एक गाय ज़बह करना था। तो अब उसमें इन्होंने पेच डालना शुरू किए, कालू दो लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया, क्या ए मूसा आप दुआ कीजिए अपने रब से कि वो हमें बताए कि वो गाय कैसी हो, समझ रहे हैं आप। अब इन्होंने इसमें हेर फेर शुरू की, कैसी गाय है वो। खैर जब ये बात कही, काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन ला फारिदुन वला बिक्र, अब हजरत मूसा चूंकि कलाम करते थे ना अल्लाह से, तो अल्लाह से दुआ की उन्होंने, ऐ मौला बता के वो गाय कैसी हो। तो फरमाया, अब हजरत मूसा अपनी कौम से कह रहे हैं कि हजरत मूसा ने कहा अल्लाह फरमाता है कि वो एक ऐसी गाय है जो ना तो बूढ़ी है और ना बिल्कुल कम उम्र। अब कैद बढ़ गई, ना बिल्कुल बूढ़ी हो ना बिल्कुल कम उम्र हो। अवानुम बैन ज़ालिक फ़अलू मा तुमरून, फरमाए ना तो बूढ़ी हो ना बिल्कुल कम उम्र कम सिन, बल्कि इन दोनों के दरमियान हो, समझ रहे हैं आप, ना बहुत बूढ़ी ना बिल्कुल कम उम्र, बल्कि इन दोनों के दरमियान हो, तो वो करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। फ़अलू मा तुमरून, अब यहां पर भी अगर मान जाते कि चलो एक ऐसी गाय जो ना बूढ़ी है ना बहुत नौखेज नौजवान बिल्कुल बच्चा, बल्कि बीच की इन दोनों के बीच की गाय ज़बह कर देते। अब भी यहाँ अल्लाह ने कहा फ़अलू मा तुमरून, हज़रत मूसा ने कहा कि भाई अब वो कर लो जिसका हुक्म दिया जा रहा है। अब मालूम है अगली बात क्या कही, कालू दो लना रब्बका युबय्यिन लना मा लौनुहा, कहे मूसा अपने रब से दुआ करिए ताकि वो बताए कि उसका रंग कैसा हो। तो उन्होंने कहा कालू, तो उन्होंने कहा आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे इस गाय का रंग क्या है, किस रंग कौन से रंग की गाय है वो। अब एक और इन्होंने सवाल कर लिया, अब उसका जवाब लीजिए, काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन सफरा, अब हजरत मूसा फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि वो पीले रंग की गाय है, फाकिउल लौनुहा तसुर्रुन नाज़रीन, पीले रंग की गाय है जिसका रंग बहुत गहरा है, वो गाय देखने वालों को खुशी देती है। अब कितनी कैदें बढ़ गई इस गाय की, एक नॉर्मल गाय ज़बह कर लेते, नॉर्मल गाय से आगे ना बूढ़ी हो ना बिल्कुल बच्चा, उसके बाद के रंग ऐसा हो कि रंग पीला हो और तेज हो और देखने वालों को लुभाए वो रंग। अब यहां बात हो गया, कालू दो लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया, अभी भी बात इनकी समझ में नहीं आ रही। उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि हमारे लिए वाज़े तौर पर बयान कर दे कि वो गाय कैसी है।
ان البقره تشابه علينا, کیونکہ بے شک گائے ہم پر مشتبہ ہو گئی ہے. ہم سمجھ نہیں پا رہے کیسی گائے ہو, ایسی ہو کہ ویسی ہو. ایک گائے کو دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ نہیں یہ نہیں ہے, دوسری گائے کو لگتے ہیں لگتا ہے یہ ہے, پھر تیسری کو دیکھتے ہیں تو ایک متشابہ ہو کر رہ گئی ہے گائے, یعنی ملتی جلتی ہو رہی ہے ہر گائے ایک دوسرے سے. ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ صحیح سے گائے کون سی ہو, وہ بیان کر دیجئے. یہ لیجئے صاحب, کہ اب ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں گائے کون سی ہے, کہ گائے جو ہے وہ مشتبہ ہو کے رہ گئی ہے, کہ کیسی ہونا چاہیے وہ. وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ, اب سب سے آخر میں آ کے انہوں نے یہ بات کہی, کام کی, اور اگر اللہ چاہے گا تو یقیناً ہم وہ راہ پا لیں گے. اگر اللہ چاہے گا, اب انہوں نے انشاءاللہ کہا, اب آئے بات کرنے پر کہ ہاں کریں گے. اب حضرت موسیٰ فرمائے, قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تصير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيئة فيها قالوا الان جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. اب ان کی بات سمجھ میں آئی, تو حضرت موسیٰ نے یہ کہا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایک ایسی گائے ہے جس سے یہ خدمت نہیں لی جاتی کہ وہ زمین میں ہل چلائے اور نہ وہ کھیتی کو پانی دیتی ہے, یعنی ابھی استعمال نہیں کیا گیا اس گائے کو کہیں پر, بالکل بے عیب ہے, اس میں کوئی داغ نہیں. یہ سن کر انہوں نے کہا, اب آپ بالکل صحیح بات لائے ہیں. پھر انہوں نے اس گائے کو ذبح کیا, حالانکہ وہ ذبح کرتے معلوم نہیں ہوتے تھے, اس طرح سے ذبح کر رہے تھے کہ لگ نہیں رہا تھا کہ ذبح کر رہے ہیں, کیونکہ دل نہیں چاہ رہا تھا, کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ قاتل کون ہے. ابھی پتہ چل جائے گائے ذبح ہونے کے بعد تو راز کھل جاتا نا کہ قاتل کون ہے, تو اب بھی اس طرح سے ذبح کی کہ لگ نہیں رہا تھا کہ ذبح کر رہے ہیں, نہیں دل بہت بے دلی کے ساتھ جسے کہا جاتا ہے, یعنی اللہ کے حکم کی طرف رغبت نہیں کر رہے تھے ان کے دل, بہت بے دلی کے ساتھ انہوں نے کہ ذبح کرتے ہوئے معلوم نہیں ہو رہے تھے. اب یہ آیتیں ہم نے اب یہاں پر پڑھی, اس کی ایک تفصیل سنتے چلیے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى, اور جب حضرت موسیٰ نے فرمایا, ان آیات میں یہودیوں کو جو واقعہ یاد دلایا جا رہا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک مالدار شخص عامل کو اس کے عزیز نے پوشیدہ طور پر قتل کر دیا, بغیر مطلب پوشیدہ طور پر یہ کہ اندھیرے میں قتل کر دیا یا چھپ کے قتل کر دیا, کوئی دیکھ نہیں پایا, قتل کر کے دوسرے محلے میں ڈال دیا, قتل کیا ادھر اور ڈال دیا دوسرے محلے میں تاکہ اس کی میراث بھی اس کو مل جائے اور خون بہا بھی. اب سمجھے بات آپ کو, ایک رشتہ دار نے اپنے ایک رشتہ دار کو قتل کیا اور دوسرے محلے میں ڈالیا ہے, دوسرے قبیلے کے گھروں کے آس پاس, تاکہ یہ ہوگا کہ بھائی ان لوگوں نے مارا جن کے گھر کے باہر پڑا ہوا ہے, لاش پڑی ہوئی, تو جو مرنے والے کی جو ملکیت تھی وہ بھی اس کے رشتہ دار کو ملی, اور کوئی ہمارے رشتہ دار کو مار گیا ہے تو اب ہم خون بہا بھی لیں گے اس سے کہ تم نے ہمارے رشتہ دار کو مارا, لاؤ بھائی ہمیں پیسے دو ورنہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں. ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں یہ چالاکی, خود ہی قتل کیا اور دوسرے قبیلے والوں کے دروازے کے سامنے ڈالی آیا کہ تاکہ ان سے میں قتل ان پر الزام لگاؤں قتل کا, اور پھر ان سے انہیں ڈرا دھمکا کے ان سے قتل کا اپنے خون بہا بھی لے لوں اور اس کی ملکیت بھی مجھے مل جائے. بات سمجھ میں آئی نا, اور پھر دعویٰ کر دیا کہ مجھے خون بہا دلوایا جائے, شور مچایا کہ ارے بھائی میرے عزیز کو مار دیا اور بتائیے ان لوگوں نے مارا ہے, دیکھو ان کے گھر کے پاس پڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے میرے اوپر ظلم کر دیا اور میرے بھائی پہ ظلم کر دیا اور مجھے تو خون بہا چاہیے, لائیے ورنہ مجھے دلوایا جائے. اب یہ ضد کرنے لگے, قاتل کا پتہ نہیں چل پایا, کسی نے دیکھا نہیں تھا. وہاں کے لوگوں نے حضرت موسیٰ سے عرض کی کہ آپ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ حقیقت حال ظاہر فرما دے, اللہ سب جانتا ہے تو اللہ تعالیٰ بتا دے کون قاتل ہے تاکہ ہم بچ جائیں. اس پر حکم ہوا کہ ایک گائے ذبح کرو, یہ ہے بات, سمجھ رہے بات, قاتل کو ڈھونڈنے کے لیے اب ایک گائے ذبح کرو. اب اس پر حکم ہوا کہ ایک گائے ذبح کر کے اس کا کوئی حصہ مقتول کے مارے, ایک بوٹی کاٹی اس کو گائے کو ذبح کیا اور اس میں سے ایک بوٹی نکال کے جو مری ہوئی لاش رکھی اس کے مارا, تو وہ اٹھ کر زندہ ہو جائے گا, وہ بتائے گا کہ مجھے کس نے قتل کیا تھا, سمجھے. تو یہ حکم ہوا کہ گائے ذبح کر کے اس کا کوئی حصہ لاش کے میت کے مارے یا اس کے اوپر رکھ دیں, وہ زندہ ہو کر قاتل کے بارے میں بتا دے گا.
अब ये जब पता चला इनको, कह रहे भाई गाय इसलिए ज़िबा कराई जा रही है कि अभी इसकी एक कोई इसका कान या इसका कोई बोटी या इसके कोई हिस्सा जिस्म का जब ये लाश के ऊपर रखा जाएगा या लाश के ऊपर फेंका जाएगा तो लाश उठ के बता देगी कि मुझे किसने मारा है। तो जिन लोगों ने कत्ल किया था, जिसने कत्ल किया था, वो अब आनाकानी करने लगे, आनाकानी करने लगे उसमें कि भाई अब तो बता देगा, हम पकड़े जाएंगे। तो इन्होंने इतना पूरा गणित बिठाई कि भाई कैसी गाय हो, ये सोचते हुए कि आखिर में ये हो हज़रत मूसा का, अच्छा छोड़ो भाई मत करो ज़िबा। आप जरा सोचिए तुम किससे सवाल कर रहे हो, रब्बुल आलमीन है वो। इन्नल्लाह आला कुल्ली शैइन कदीर है, वो खबीर आलीम है, उससे आनाकानी कर। भाई इंसानों में तो ये होता है कि जब बहुत ज्यादा सवाल जवाब होते हैं आदमी सोचता है कि भाई छोड़िए रहने दीजिए आप, मगर अल्लाह की बारगाह में थोड़ी ऐसा मामला है, हर चीज पर कादर है। वो तो हजरत मूसा को वैसे भी बता देता, मगर ये कौम इतनी नाफरमान थी, ये कौम फिर मानती नहीं उनकी बात। ये कौम क्या कहती है कि हम तो नहीं मान, जैसे इन्होंने कई बार कहा ना, जब ये कौम ये कह सकती है कि हम अल्लाह को ही नहीं मानेंगे बगैर देखे हुए, तो ये यहां तो ये मसला कत्ल का था, तो ये कहते कि भाई हम तो आपकी बात नहीं मानेंगे। ये एक हिकमत हो सकती है इसमें, वरना अल्लाह तो अपने नबी को ऐसे ही बता देता। तो इसमें एक ये हिकमत हो सकती है कि ये कौम इतनी नाफरमान है, ये फिर आपको झुठलाना चाहेगी, और नबी के नबी का इनकार और झुठला देना तो कुफ्र हो जाता। तो अब ये भी एक रहमत है इनके ऊपर कि यहां ये मौका नहीं आया कि तुम नबी की तकजीब करते, हालांकि ये जरूर कर देते नबी की तकजीब, जब नहीं मानना होता ना कह देते नहीं आप झूठ बोल रहे हैं माशाल्लाह, ये तकजीब हो जाती नबी की। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये हिकमत फरमाई कि एक गाय ज़िबा करो, ये मैयत खुद बताएगी कि इसको किसने मारा है, समझ रहे। अब जब मैयत खुद बता देगी किसने मारा तो फिर ये कह नहीं सकता कि तुम झूठ बोल रहे हो। वो आदमी क्यों झूठ बोलेगा भाई, वो तो अभी अभी जिंदा हुआ है ना। तो अब ये इसमें एक मत रही होगी, तो जिंदा होकर वो कातिल के बारे में बता देगा। लोगों ने हैरानी से कहा कि क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं। पहले तो उन्हें इस बात का यकीन नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है कि गाय का कोई हिस्सा किसी लाश के रखा जाए या उस ऊपर या लाश की तरफ फेंका जाए या लाश के मारा जाए तो लाश जिंदा हो जाएगी और बता देगी किसने कत्ल किया, ये कैसे हो सकता है, ये इनकी अकलों में नहीं आई बात। तो ये कह रहे हैं मजाक कर रहे हैं, क्योंकि मकतूल का हाल मालूम करने के कत्ल किसने किया है ये मालूम करने और गाय के ज़िबा करने में कोई मुनासिबत तो इन्हें लग नहीं रही थी, उसमें कोई मुनासिबत है। इस पर हज़रत मूसा ने जवाब दिया कि मैं इस बात से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं मजाक करने वाले करके जाहिलों में से हो जाऊँ, तुमसे मजाक करके जाहिल हो जाऊँगा मैं, जाहिलों वाली बात है ये सब। तो आपने अल्लाह की पनाह में जाना ज़्यादा बेहतर समझा। जब ये बात आ गई तो बनी इसराइल ने समझ लिया कि गाय का ज़िबा करना मजाक नहीं बल्कि बाकायदा हुक्म है। अब आप ज़रा सोचें, ये कौम जिसके नबी को एक तरह से कसम खाना पड़ रही है अपने सच्चे होने की, सफाई पेश कर रहा है वो कि मैं उसमें से ना हो जाऊं, अन अकून मिनल जाहिलीन, ये कहना पड़ा उनको, ये इतनी नाफरमान कौम। आखिर इसके बाद जब ये मान गए कि भाई मजाक नहीं है, बाकायदा हुक्म है, तो उन्होंने हज़रत मूसा से उसके औसाफ यानी उसकी सिफतें पूछना शुरू की, गाय कैसी हो। और बार बार सवाल करके वो लोग इतनी कैदें बढ़ाते चले गए कि बढ़ाते गए, और आखिरकार ये हुक्म हुआ कि ऐसी गाय ज़िबा करो जो ना बूढ़ी हो ना बहुत कम उम्र बल्कि दरमियानी उम्र की हो, बदन पर कोई दाग ना हो, एक ही रंग की हो, दो रंग ना हो गाय के अंदर, एक ही रंग की हो, रंग आँखों को बहाने वाला भी हो, आँखों को अच्छा भी लगे रंग, उस गाय ने कभी खेती बाड़ी ना की हो, कभी खेतियों को पानी ना दिया हो। आखिरी सवाल में उन्होंने कहा कि अब हम इंशाअल्लाह रास्ता पा जाएंगे। बहरहाल जब सब कुछ तय हो गया तो उनको तसल्ली, तो उनकी तसल्ली हो गई, फिर उन्होंने गाय की तलाश शुरू कर दी। उनके आसपास में ऐसी सिर्फ एक गाय थी। उसका हाल यह था कि बनी इसराइल में एक सालेह शख्स थे, उनका एक छोटा बच्चा था, और उनके पास एक गाय के बच्चे के अलावा और कुछ नहीं रहा था। ठीक है, इतने गरीब थे, एक छोटा बच्चा और उनके पास एक गाय के बच्चे के अलावा और कुछ नहीं था। उन्होंने उसकी गर्दन पर मोहर लगाकर अल्लाह ताला के नाम पर छोड़ दिया था और अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या रब मैं इस बछिया को यानी जो गाय थी इसको इस फर्जंद अपने बेटे के लिए तेरे पास वदियत रखता हूँ, यानी मेरे बेटे की अमानत है तेरे पास, ताकि जब ये मेरा लड़का बड़ा हो तो इसके काम आ जाए ये गाय। ठीक है, उस नेक शख्स का तो इंतकाल हो गया लेकिन वो गाय जंगल में अल्लाह ताला की हिफाजत में परवरिश पाती रही।
ये लड़का जब बड़ा हुआ तो साले और मुत्तकी बना, परहेजगार हुआ और माँ का फरमाबरदार था। एक दिन उसकी वालदा ने कहा, ए लड़के, तेरे बाप ने तेरे लिए फलां जंगल में खुदा के नाम एक गाय छोड़ी थी, वो अब जवान हो गई होगी, अल्लाह ताला से दुआ करो कि वो तुम्हें अता फरमा दे वो गाय, और तू उसे जंगल से ले आ। उसकी माँ ने कहा कि तुम दुआ करो अल्लाह से और उसे जंगल से ले आओ। लड़का जंगल में गया और उसने गाय को जंगल में देखा और वालदा की बताई हुई अलामतें उसमें मिल गईं। उसको गाय में मोहर लगी हुई थी और उसको अल्लाह ताला की कसम देकर बुलाया तो वो आ भी गई कि तुझे अल्लाह की कसम है, आ जा, आ गई। वो जवान, वो लड़का जो था, उस गाय को अपनी माँ की खिदमत में लाया। उसकी वालदा ने बाज़ार में ले जाकर 3 दीनार पर फरोख्त करने का हुक्म दिया। उसने कहा, माने कि इसको बाज़ार ले जाओ और 3 दीनार 3 सोने के सिक्के में इसको बेच दो, और ये शर्त की कि सौदा होने पर फिर उसकी इजाज़त हासिल की जाए। सही है? उस ज़माने में गाय की कीमत उनके आसपास के इलाकों में 3 दीनार ही थी। लड़का जब उस गाय को बाज़ार में लाया तो एक फरिश्ता ख़रीदार की सूरत में आया और उसने गाय की कीमत 6,000 दीनार लगाई। नहीं, कीमत 6 दीनार, 6,000 नहीं, 6 दीनार लगा दी, मगर ये शर्त रखी कि वो लड़का अपनी वालदा से इजाज़त नहीं लेगा। आप समझे? माँ ने ही लड़के को ये समझा कर भेजा था कि बाज़ार में ले जाओ, 3 दीनार में इसका सौदा करना, मगर शर्त ये रखना कि माँ से मैं इजाज़त दे लूँ पहले, ऐसे नहीं बेच दूँगा, अपनी माँ से इजाज़त लेके बेचूंगा। अब एक फरिश्ता एक इंसान के भेस में आया और उससे कहा कि मैं 6 दीनार में लूँगा, मगर शर्त यह है कि अपनी माँ से इजाज़त नहीं लोगे, ऐसी बेच दो यहीं के यहीं। लड़के ने यह मंजूर नहीं किया, उनका नहीं, ऐसा नहीं होगा, और माँ से पूरा किस्सा अपना बयान कर दिया आकर। उसकी वालदा ने 6 दीनार कीमत मंजूर करने की तो इजाज़त दी, ठीक है 6 ले लेना, मगर बेचने में फिर दोबारा अपनी मर्जी दरियाफ्त करने की शर्त लगा दी। कहा कि ठीक है 6 दीनार कीमत सही है इसकी, मगर बेचने से पहले फिर मुझसे पूछना आकर, ठीक है 6 दीनार। उसने पहले माने 3 दीनार कहे थे, अब माने कह दिया ठीक है 6 दीनार, मगर बेचने से, सौदा मुकम्मल करने से पहले मुझसे पूछ लेना आकर। लड़का फिर बाजार में आया, इस मरतबा फरिश्ते ने 12 दीनार कीमत लगाई और कहा कि वालदा की इजाज़त पर मौकूफ ना रखो, यानी वालदा से ना पूछो, 12 दीनार में दे दो। लड़के ने नहीं माना और अपनी माँ को इत्तला दी। वो बहुत समझदार औरत थी, अक्ल वाली थी, समझदार थी, समझ गई कि ये ख़रीदार नहीं, कोई फरिश्ता है जो आजमाइश के लिए आता है। बेटे से कहा कि अब की मरतबा इस ख़रीदार से ये कहना कि आप हमें इस गाय के फ़रोख करने का हुक्म देते हैं या नहीं, उससे ही पूछना। लड़के ने यही कहा तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि अभी इसको रोके रहो। जब फरिश्ता फिर से आया तो लड़के ने कहा, आप बताइए, आप इसको बेचने का हुक्म दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं, मुझे इजाज़त दे रहे हैं इसको बेचने की? तो फरिश्ते ने कहा, अभी रोके रहो, इसको अभी ना बेचना। जब बनी इसराइल ख़रीदने आए, या फरिश्ता बता रहा, जब बनी इसराइल ख़रीदने आए तो उसकी कीमत ये मुकर्रर करना कि इसकी खाल में सोना भर दिया जाए। कितने की बिकेगी गाय? कि इस गाय की खाल उतरेगी और उस खाल में जितना सोना आ जाएगा वो सोना इस गाय की कीमत है। कहाँ पहुंची कीमत? अब चूंकि एक नेक इंसान, एक नेक आदमी ने अपने रब से दुआ की थी, मौला मैं अपने बेटे के लिए छोड़ रहा हूँ, उसके काम आ जाए, देखिए कहाँ कैसे काम बना, सोना भर दिया जाए। ठीक, लड़का, वो जवान शख्स गाय को घर लाया और जब बनी इसराइल ढूंढते डांटते हुए उसके मकान पर पहुंचे तो यही कीमत तय की और हज़रत मूसा की ज़मानत पर वो गाय बनी इसराइल के सुपुर्द की गई। पहली दफ़ा जब हुक्म आया था गाय ज़बह करो तो कितने की मिल रही थी गाय? 3 दीनार की। 3 दीनार की गाय मिल जाती, काम हो जाता, मगर इतने सवालों जवाब और ऐंच पेंच लगाने पर कहाँ पहुँची कीमत? एक गाय की खाल में कितना सोना आ सकता भाई, बताइए साहब। ये किस्सा बना जाके उसका। अब गाय के ज़िबा करने के वाक़े से कुछ बातें मालूम हो रही हैं, बहुत काम की बातें हैं। नबी के फरमान पर बग़ैर हिचकिचाहट अमल करना चाहिए। जब नबी ने कहा कि अच्छा कातिल मालूम करना है तो गाय ज़िबा करो,
तो अभी आपको अपनी अकल लगाने की क्या जरूरत थी कि भाई कत्ल से और गाय से क्या लेना देना। ये सब जब एक नबी कह रहा है तो आपको मान जाना चाहिए ना ये बात। नबियों की बात मानना, और जब वो ये कहें कि अल्लाह कह रहा है, आप जरा सोचें, एक तो नबी की अपनी बात वैसे ही जो नबी फरमा दे, और फिर जब नबी कह रहा है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है तो माननी चाहिए ना। तो एक बात ये समझ में आई कि बिना हिचकिचाहट नबी की बातों पर अमल करना चाहिए, अकल के घोड़े नहीं दौड़ाने चाहिए वहां पर, नबी ने जब फरमा दिया तो फिर उसमें तकलीफ हो जाती है। दूसरी और बहुत अहम बात कि नबी जो होते हैं वो झूठ, हंसी मजाक, दिल्लगी वगैरह इस टाइप के ऐबों से पाक होते हैं। किसी की दिलाजारी नहीं करते, किसी का मजाक नहीं उड़ाते, झूठ नहीं बोलते, खेल तमाशे नहीं करते। हाँ, खुश तबीयत उनमें होती है, खुश मिजाजी होती है, मगर किसी का मजाक उड़ा के बेइज्जती कर देना, किसी की दिलाजारी कर देना, झूठ बोल देना, हंसी मजाक ठट्टा कर देना, जिसको कहते हैं नबी जो होता है वो ये सब चीज़ें नहीं करता, महफूज होता है इन सब चीज़ों से। शरई अहकामात से मुतालिक बेजा बहस, जब नबी कोई शरई मसला बता दे, अब उसमें बिला ज़रूरत बहस करना ये मशक्क़त और परेशानी का बायस बन जाता है। बात समझ में आई यहाँ पर कि नहीं? हदीस शरीफ में आया है, एक हदीस में नबी करीम ने फरमाया कि अगर बनी इसराइल बहस ना करते तो जो गाय ज़बह कर देते वही काफ़ी हो जाती। ये तो बात हमें आयत से भी समझ में आ रही है, जब पहली बार कहा वयद कौल मूसा लिकौमही इन्नल्लाहुरुकुम अंतस्बहु बकरतन, एक गाय ज़बह कर दो, जब ये बात आई थी उसी वक्त मान जाता, या बनी इसराइल उसी वक्त मान जाते तो तीन दिनार में काम हो जाता और पता चल जाता जो पता चलना था। तो मशक्क़त बढ़ गई। और इन्होंने आखिर में कहा इंशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाह कहने की बहुत बरकत है कि इंशाअल्लाह कहने के बाद फिर इनका काम हो पाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत है, आप फरमाते हैं कि अगर बनी इसराइल इंशाअल्लाहु लमुहतदून न कहते, इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून न कहते, तो कभी गाय नहीं मिलती उन्हें। इंशाअल्लाह की बरकत थी जो मिल गई। एक और चीज़ पता चली कि जो अपने बाल बच्चों को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दे, अल्लाह उसकी उम्दा परवरिश फरमाता है। अब देखिए यहाँ से हमें एक दो बातें पता चली, एक तो ये कि मेहनत भी करो, कोई हरकत भी होनी चाहिए ना, उसमें बरकत होगी। गाय का इंतज़ाम ना करते और ऐसे ही कह देते कि भाई अल्लाह ताला मेरे बच्चों का निगहबान है, तो अल्लाह तो सभी का निगहबान है, मगर इससे पता चला कि कुछ मेहनत भी करो और उसमें बरकत की दुआ करो, खेती करो फिर बरकत की दुआ करो। ऐसा नहीं कि खेती ज़मीन छोड़ के बैठ गए कि अल्लाह ताला तो ही इन अनाज उगा दे और तू ही उसमें गेहूँ को बालियों से निकाल के जो है वो कट्टों में भरवा दे और तू ही उसका पिसवा के आटा बना दे, लीजिए। ऐसा थोड़ी होता है। खेती कीजिए, हल चलाइए, पानी डालिए, हिफाजत कीजिए, उसकी खाद डालिए, उसमें सब उसकी हिफाजत कीजिए और उसका इंतज़ाम कीजिए, एहतमाम कीजिए। अब दुआ कीजिए, मौला हमने जो कुछ करना था कर दिया, अब तेरे हाथ में मौला तू बरकत अता फरमा दे। ये बात। और जो अपना माल अल्लाह के भरोसे पर उसकी अमानत में दे दे, अल्लाह उसमें बरकत देता है। इसका मतलब ये नहीं है कि अपनी दुकान के शटर खोल के रात को चले आए आप, क्या मैं तो अल्लाह के हवाले कर ही आया हूँ, ये मतलब ना निकाले कोई इससे। अपनी दुकान को अच्छे से बंद कीजिए, बंद करते वक्त उस वहाँ पर कुरान की तिलावत कीजिए, दुरूद शरीफ पढ़िए, कलमा पढ़िए, कुरान की आयतें पढ़िए और फिर अल्लाह से दुआ कीजिए कि मौला हमने ताला लगा दिया है, असल हिफाजत करने वाला तो तू है, तालों से क्या होता है। मगर ताला तो आप अपनी तरफ से तो मुकम्मल पूरी पहल कीजिए ना, अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश होनी चाहिए। ये इससे मतलब ये ना निकालें कि शटर खुले छोड़ दें और अल्लाह के भरोसे छोड़ के चले जाएं, आप लूट भी सकती दुकान। अपनी मेहनत अपने करने का जो है वो पहले पूरा करो। अल्लाह तबारक व ताला तो इस दुकान का मोहताज थोड़ी कि इसके जरिए पेट भरेगा आपका। दुकान क्यों खोली फिर आपने जब अल्लाह पे इतनी भरोसा है? तो दुकान खोलने का, मेहनत करने का मतलब ही ये है कि अल्लाह पर तो भरोसा है ही, मगर उसके हुक्म और उसके हबीब के हुक्म के मुताबिक मेहनत करना हमारी जिम्मेदारी है। तो जिस तरह आप मेहनत करके तवक्कुल करते हो, तो दुकान में ताला लगा कर तवक्कुल करो, दुकान खोल कर रात में ना आओ। मगर अल्लाह तबारक व ताला हिफाजत फरमाता है, वही आप क्या समझते हैं कि ताला लगाने से आपने हिफाजत कर ली? ताला लगाने के बाद भी अल्लाह ने हिफाजत की उस दुकान की, सही है। वालिदैन की फरमाबरदारी,
अब वालिदैन की फरमाबरदारी से 3 दीनार से सौदा कहाँ पहुँचा, 3,000 दीनार से भी ज्यादा आ गया होगा सोना उसकी पेट में, उसकी खाल के अंदर गाय के। और ये एक बात, 100 की 1 बात के माँ बाप की खिदमत और इताअत करने वालों को दोनों जहान में मिलता है, यहाँ भी मिलेगा वहाँ भी मिलेगा। तो अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम पर चूँ चरा नहीं करनी चाहिए। आगे फरमाया कि वमा कादू यफालून, और वो ज़िबा करते मालूम नहीं हो रहे थे। अगली आयत में ना ये बनी इसराइल के मुसलसल सवालात और अपनी रसवाई के अंदेशे और गाय की इतनी ज़्यादा कीमत से ये जाहिर होता था कि वो ज़िबा करने का कद नहीं रखते, मगर जब उनके सवालात का तशफ़ी बख्श जवाब मिल गया और बात ख़त्म हो गई तो उन्हें ज़िबा करना ही पड़ा। आप ज़रा सोचें कि एक ऐसी गाय जिसकी खाल में जितना सोना आ जाए वो उस गाय की कीमत होगी, उस गाय को ज़िबा करते हुए लगेंगे कि ज़िबा कर रहे हैं। इनकी अपनी हरकतों की वजह से ये नौबत पहुंची ना, अगर ये पहली बार में मान जाते तो ये सब नौबत नहीं आती, 3 दीनार में काम हो जाता। तो पता ही चला कि अपनी हरकतों से इंसान अपने लिए मुसीबतें मोल लेता है और फिर कहता है कि अल्लाह ने हमें मुश्किल में डाल दिया है। अल्लाह ने तो आपको कितनी आसानी दी थी, 3 दीनार का सौदा था, इन्होंने अपनी हरकतों से 3,000 बल्कि और इससे भी ज्यादा दीनार का सौदा अपनी जान पर मोल ले लिया। और फिर शिकवा भी करे बंदा कि भाई अल्लाह ने, अल्लाह तो कादरे मुतलक है, ये तो आपने अपने हाथों अपने लिए गड्ढा खोद लिया ना, अपने हाथों से अपने लिए बर्बादी आपने चाहिए, इसमें किसी के से क्या शिकवा कर रहे हैं। वाइज कतल तुम नफसन फद्दारअतुम फीहा वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून। आगे फरमाया और याद करो जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया फिर उसका इल्ज़ाम किसी दूसरे पर डालने लगे, हालांकि अल्लाह जाहिर करने वाला था उसको जिसे तुम छुपा रहे थे। अल्लाह ने उसको जाहिर कर दिया जिसको आपने छुपाया, आपने कत्ल किया और फिर उसका इल्ज़ाम दूसरे के ऊपर डाला, और आप जो छुपाना चाह रहे थे अल्लाह ने उसको जाहिर कर दिया। अल्लाह ताला जाहिर करने वाला था उन चीज़ों को जो तुम छुपा रहे थे। यहाँ ये जो अल्लाह ने फरमाया व इज़ कत्ल तुम, और जब तुमने कत्ल किया, यहाँ से उसी पहले कत्ल का बयान है जिसका वाक़या आप पीछे सुन चुके हैं जो कत्ल हो गया था। फ़कुल नद्रिबूहु बिबादिहा कज़ालिक युहयी अल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून। फरमाया, हमने फरमाया, अब यहाँ से देखिए, वक़ुल नद्रिबूहु बिबादिहा, हमने फरमाया कि उस मकतूल को, उस गाय का एक टुकड़ा मारो। तफसील आ रही ना आगे, कुरान अपनी बातों की खुद तफसील भी करता जा रहा है। हमने कहा, किसका कहना था कि गाय ज़िबा करके इसका एक टुकड़ा मैयत के मारा जाए, अल्लाह का फरमान था। तो अल्लाह ने यह फरमा भी दिया, वकुल नद्रिबूहु बिबादिहा, हमने फरमाया, हमने कहा कि इस मकतूल को, इस गाय का एक टुकड़ा मारो। कज़ालिका युहयी अल्लाहुल मौता, इसी तरह अल्लाह मुर्दों को ज़िंदा करेगा। तुम्हारी आंखों के सामने एक मुर्दा ज़िंदा करके दिखा दिया अल्लाह ने, तो क़यामत के दिन पर अल्लाह तमाम मुर्दों को ऐसे उठा लेगा जैसे अल्लाह ने यहाँ उठा दिया इसको। और यहाँ तो गाय का टुकड़ा मारना, आप ज़रा सोचे, गाय का टुकड़ा मारना तो एक सबब बना, गाय के टुकड़े मारने से अभी आप किसी गाय का टुकड़ा किसी मुर्दे के मारिए ज़िंदा होगा? उस वक्त भी अल्लाह ने ज़िंदा किया था, उस गाय में कोई ऐसी ख़ास बात नहीं थी। अल्लाह ये दिखाना चाह रहा है कि यहाँ पर अल्लाह ने ये दिखा दिया कि देखो, मैं ऐसी ऐसी अदना चीज़ों के सबब मुर्दे ज़िंदा कर देता हूँ। भाई जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी अपनी ठोकर अगर किसी को मार दे तो मुर्दा क्यों नहीं उठेगा? जब एक गाय की बोटी से मुर्दा उठा देता अल्लाह ताला, तो गौस पाक के पैरों से मुर्दा क्यों नहीं उठ जाएगा? भाई इसमें हैरत की कौन सी बात है, दोनों जगह अल्लाह ही ज़िंदा करता है, बंदा कुछ नहीं करता। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो मुर्दों को ज़िंदा करते थे वो भी अल्लाह ज़िंदा करता था, यहाँ गाय की बोटी मारने पर जो ज़िंदा हुआ वो भी अल्लाह ने ज़िंदा किया, और गौस पाक के ठोकर मारने से जो ज़िंदा हुआ वो भी अल्लाह ने ज़िंदा किया। तो अल्लाह ताला मुर्दा ज़िंदा कर सकता है और इसी तरह करेगा मुर्दों को ज़िंदा। कितनी छोटी सी बात हो गई कि एक बोटी किसी को और फेंकी आपने और मुर्दा उठ के खड़ा हो गया, कितनी हकीर बात है, ये छोटी सी बात है ना। तो अल्लाह के लिए मैयत को दोबारा ज़िंदा करना इतनी छोटी चीज़ है जैसे कोई बोटी आप किसी मैयत के ऊपर फेंक दें बस, और इससे भी ये भी अल्लाह के सामने कुछ भी नहीं है मुर्दा ज़िंदा करना। तो एक इशारे में, मतलब एक कुन फयकून, एक जुमले में, तो एक लफ्ज़ में, दो हरफों के एक लफ्ज़ में पूरी कायनात बन के तैयार हो गई। तो
अब क्या है, वो तो हुक्म देता है बस, यानी किसी से मशवरा करना नहीं है, कहीं बिल पास नहीं होना है, कोई रुकावटें नहीं है, कोई एनओसी नहीं, कोई नॉर्म्स नहीं, कुछ नहीं भाई। उसने इरादा फरमाया, उसकी कुदरत है, जब उसने इरादा किया और कहा हो जा, वो सिर्फ इतना कहेगा उठो तो सारे मुर्दे जमीन से उठ जाएंगे। तो गौस पाक ने ठोकर मारकर अगर मुर्दा जिंदा कर दिया तो गौस पाक का पैर तो उस गाय से बहुत अजीमुल मर्तबत है। एक तो इंसान है, अशरफुल मखलूकात है, गाय से तो हर इंसान वैसे भी बेहतर है, और फिर गौसे आजम जैसी जात, वलीउल औलिया, सुल्तानुल औलिया, शेखुल कुल फिल कुल। तो अल्लाह ने फरमाया कि मैयत को, मकतूल को इस गाय का एक टुकड़ा मारो, इसी तरह अल्लाह मुर्दों को जिंदा करेगा। आपको समझ में आ गया कि मुर्दे जिंदा करना अल्लाह के लिए मुश्किल काम नहीं है। जो लोग ये समझ रहे हैं कि मरकर कैसे जिंदा होंगे, अरे भाई ऐसे जिंदा हो गए, देखो दिखा दिया अल्लाह ने। और एक बार थोड़ी दिखाया, 70 लोग वहां जिंदा किए कोहे तूर पर, फिर एक मैयत यहां जिंदा हुई, और इससे पहले हजरत दूसरे अंबिया के ज़माने में हजरत इब्राहिम के सामने, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, आगे आएगा तीसरे पारे में वो किस्सा, उनके सामने परिंदे जिंदा किए, हजरत ईसा के हाथों से मुर्दे जिंदा करा दिए, एक बार जिंदा हुआ है अस्हाब कहफ को, और कई बार अल्लाह तबारक व ताला ने मार के जिंदा किया है। तो कोई मुश्किल नहीं है अल्लाह के लिए, अल्लाह ने खुद फरमाया जो एक बार बना सकता है वो दोबारा भी बना सकता है। सीधी बात, जब एक बार बना दिया तुम्हें तो दोबारा बनाने में क्या दिक्कत है। तो अल्लाह तबारक व ताला जब चाहेगा सारी दुनिया के मुर्दे उठकर खड़े हो जाएंगे। अल्लाह के लिए मुर्दे जिंदा करना कोई मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। और फरमाया, और वो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है ताकि तुम समझ जाओ। ये मुर्दा जिंदा होना अल्लाह की एक निशानी है, किस तरह मुर्दा जिंदा हुआ, अल्लाह ने फरमाया हम इसी तरह मुर्दे जिंदा करेंगे, और उसने तुम्हें दिखाया ताकि तुम समझ जाओ, सुधर जाओ, मान जाओ। तो बनी इसराइल ने गाय ज़िबा करके उसके एक हिस्से से मुर्दे को मारा, मुर्दे के ऊपर फेंका, तो अल्लाह के हुक्म से मुर्दा जिंदा हो गया, उसके हलक से खून का फव्वारा जारी था। उसने अपने चचाजात भाई के बारे में बताया कि इसने मुझे कत्ल किया है, और अब इसको भी इकरार करना पड़ा, उसने मानना पड़ा उसको, भाई मैयत उठ के बता रही है इसने मारा है, और खलक से जो है फवारा खून का निकला हुआ है, और करना पड़ा। और हज़रत मूसा ने उस पर किसास का हुक्म फरमाया कि इससे किसास लिया जाएगा। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने मुर्दे को ज़िंदा करने के उस वाक़े से क़यामत के दिन उठाए जाने पर दलील कायम की कि तुम समझ लो कि अल्लाह जिस तरह, अल्लाह ताला ने जिस तरह इस मुर्दे को ज़िंदा किया उसी तरह क़यामत के दिन तमाम मुर्दों को ज़िंदा करेगा, क्योंकि वो मुर्दे ज़िंदा करने पर कादिर है, और आखिरत के दिन मुर्दों को ज़िंदा करना और हिसाब लेना हक है, ये सच है। तो बात समझ में आई, ये अल्लाह की निशानी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यही अकीदा है कि अल्लाह तबारक व ताला ने ही हमें पैदा किया है, वही हमें मौत देगा, और वही हमें जब चाहेगा फिर उठा लेगा, और वही पूरी दुनिया का रब है, वही उसी ने सबको पैदा किया है, वही सबको मौत देगा, और वही सबको जिंदा कर लेगा, और वही सबको अपनी बारगाह में मैदान महशर में खड़ा कर लेगा, और वही हिसाब व किताब करेगा सबका। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये अकीदा है, अल्लाह तबारक व ताला इसी अकीदे पर हमें इस दुनिया से ले जाए। ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة فهي كالحجارة او اشد قسوة। अब यहां से अल्लाह ने उनके दिलों के हालात की तरफ इशारा फरमाया, बल्कि खोल के बयान कर दिया। फिर उसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, सुम्म कसत कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल सख्त हो गए, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, फहिया कल हिजारती, तो वो पत्थर की तरह हो गए। कौन बता रहा है, जिसने दिल बनाया वही बता रहा है। फिर उसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए तो वो पत्थरों की तरह हैं, फहिया कल हिजारा, तो पत्थरों की तरह है, औ अशद्दु कसवा, और पत्थर से भी ज्यादा सख्त हैं, पत्थरों से भी ज्यादा सख्त हैं। वह इन मिन अल हिजारत लमा यतफज्जर मिनहुल अनहार, और पत्थरों में तो कुछ वो हैं जिनसे नदियां बह निकलती हैं, पत्थरों में से पानी निकल जाता ना, उसमें से नदियां और पानी निकलता है। वह इन मिनहा लमा यशक्ककु फयखरुजु मिनहु मिनहुल मा, फरमाया और कुछ वो हैं कि जब फट जाते हैं तो उनसे पानी निकलता है,
وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ اور کچھ وہ ہیں جو اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ اور اللہ تمہارے اعمال سے ہرگز بے خبر نہیں. اب یہاں آپ کو لگ رہا ہوگا کہہ رہے یہ آیت تو ایک الگ معنی میں آ گئی, پیچھے بات چل رہی تھی گائے والی اور اس کے قاتلوں کی اور اس کی, اب یہ آیت یہاں, تو اس کی تفصیل سنتے سری. فرمایا ثم قست قلوبکم, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے. اس آیت کی ایک تفسیر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود یہودیوں کو مخاطب کر کے فرمایا گیا کہ اپنے آبا و اجداد کے حیرت انگیز واقعہ سننے کے بعد تمہارے دل حق بات کو قبول کرنے کے معاملے میں سخت ہو گئے, اور وہ شدت و سختی میں پتھروں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت ہیں, کیونکہ پتھر بھی اثر قبول کرتے ہیں کہ کچھ پتھروں سے ندیاں بہ نکلتی ہیں, کچھ ایسے ہیں کہ جب پھٹ جاتے ہیں تو ان سے پانی نکلتا ہے, اور کچھ وہ ہیں جو اللہ کے ڈر سے اوپر سے نیچے گرتے ہیں جبکہ تمہارے دل اطاعت کے لیے نہ جھک رہے ہیں نہ نرم ہوتے ہیں, نہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور نہ ہی وہ کام کرتے ہیں جن کا انہیں حکم دیا جاتا ہے. اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے ہرگز بے خبر نہیں ہے, بلکہ وہ تمہیں ایک خاص وقت تک کے لیے مہلت دے رہا ہے. بے خبر تھوڑی ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جو چاہیں کرتے پھریں. اللہ تعالیٰ کو لوگ کہہ دیتے ہیں یہ بات ماذا اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کو اگر خبر ہوتی تو کرونا کیسے ہو گیا, اللہ تعالیٰ کو خبر ہوتی تو یہ گمراہ لوگ اور قاتل لوگ اور جو ظلم ڈھا رہے ہیں وہ لوگ اتنے دندناتے ہوئے کیوں گھوم رہے ہیں. ایسا نہیں کہ اللہ کو ان کی خبر نہیں ہے, اللہ خوب خبر ہے, اللہ خوب قدرت رکھتا ہے, بس انہیں ڈھیل دے رہا ہے. ان کو اس نے ڈھیل دی ہے کہ ٹھیک ہے, فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, دونوں راستے اللہ نے دکھا دیے. اب اللہ دیکھ رہا ہے کہ تم کس راستے پہ چلو گے, کہاں منمانی, کتنی منمانی کر لو گے, کیونکہ ایک دن تو پکڑے جاؤ گے. اللہ کی پکڑ سے کوئی بھاگ نہیں سکتا, اس کی پکڑ بہت مضبوط ہے, اس کی پکڑ سے کوئی نکل نہیں سکتا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھاگ کے اللہ کی دسترس سے نکل جائے کہ ہم اللہ کے قابو میں ہی نہیں آئیں گے اور اللہ کے قبضے میں نہیں آئیں گے اور اللہ اب ہمیں پکڑ نہیں پائے گا. ایسا ہرگز نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جب جس کو چاہے پکڑ سکتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ایک مہلت دیتا ہے کہ ٹھیک ہے دیکھو تم کہاں تک جاؤ گے. دوسری تفسیر یہ ہے کہ اس آیت میں بنی اسرائیل کے وہ لوگ مراد ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موجود تھے. ان کے بارے میں فرمایا گیا کہ بڑی بڑی نشانیاں اور حضرت موسیٰ کے معجزات دیکھ کر بھی انہوں نے عبرت حاصل نہ کی. اب دیکھیے تعلق جڑا نا آیت کا پیچھے آیت سے, کہ اتنی نشانیوں کا ذکر ہوا, اتنی نعمتوں کا ذکر ہوا, عذاب کی بھی بات آئی, سزا کی بھی بات آئی, معافی کی بھی بات آئی, یہ سب کچھ ہونے کے بعد بھی تمہارا دل نہیں پگھل رہا, تو اب تعلق جڑا نہیں جڑا آیت کا. تو ایک تفسیر اس کی ہے کہ یہ حضرت موسیٰ کے دور کے لوگوں کے لیے ہیں کہ اتنی نشانیاں دیکھی ہیں, حضرت موسیٰ کے معجزات دیکھ کر بھی عبرت حاصل نہ کی, ان کے دل پتھروں کی طرح سخت ہو گئے بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت ہو گئے, کیونکہ پتھر تو اثر قبول کرتے ہیں. پوری بات ہو گئی. لیکن انسان جسے بے پناہ ادراک اور شعور دیا گیا, عقل دی گئی, فہم دیا گیا, فراست دی گئی, سوجھ بوجھ دی گئی, علم دیا گیا, وہ ایسا بدحواس ہو گیا کہ اب اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. عقل کامل ہے, دلائل ظاہر ہو گئے ہیں, عبرت اور نصیحت کے موقع موجود ہیں, لیکن پھر بھی اللہ کی اطاعت اور بندگی کی طرف نہیں آتا. یہ ہے معاملہ, دل سخت ہو گئے. اب یہ آیت چونکہ ہے یا تو یہ نبی کریم کے زمانے کے یہودیوں کو مخاطب یا حضرت موسیٰ کے زمانے کے لوگوں کو, مگر اس کا ایک تعلق ہم سے بھی ہے کہ ہم بھی نافرمانی نہ کریں. دیکھ رہے ہیں نافرمانی کرنے والوں کا حال, کہ دل پتھر سے زیادہ سخت. دل پتھر سے زیادہ سخت ہونے کا مطلب کیا ہے کہ اب اس پر کوئی چیز اثر نہیں کر رہی. کتنا ہی سمجھاؤ بجھاؤ, نشانیاں دیکھ رہے ہیں, واضح نشانیاں, معجزات دیکھ رہے ہیں, اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھ رہے ہیں, مگر اللہ کی اطاعت اور پرہیزگاری اور بندگی کی طرف نہیں آتے. تو دل کی سختی بہت خطرناک مرض ہے. صوفیہ یہی کام کرتے ہیں کہ دل کی سختی کو کم کرتے ہیں, اس میں نرم, دل کو نرم کرتے ہیں, دلوں کو لین کرتے ہیں, دلوں کو رقت آمیز, رقت بخشتے ہیں. کہتے ہیں نا بہت رقت آتی ہے ان کو, رقت دیتے ہیں دلوں کو, وہ کساوت اور سختی کو کم کر کے لین اور رقت آمیز بناتے ہیں دلوں کو. دل پر ایک رقت ہونی چاہیے, دل نرم ہونا چاہیے, دل میں رحم ہونا چاہیے, دل میں خوف ہونا چاہیے, کچھ ہونا چاہیے, اثر قبول کرنے والا ہونا چاہیے دل.
तो अल्लाह तबारक व ताला महफूज रखे इस कसावत कलवी से, कलबी से। अल्लाह ताला हमारे दिलों को सख्त ना बनाए, अल्लाह तबारक व ताला हमारे दिलों में अपना खौफ और अपने प्यारे हबीब की मोहब्बत डाल दे, अपनी इताअत करने का जज्बा डाल दे, अपनी पैरवी और बंदगी करने में हमें एक लुत्फ आने लगे अल्लाह की पैरवी करने में। तो अल्लाह तबारक व ताला हमें इससे महफूज रखे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये तिर्मिज़ी की रिवायत है, अल्लाह ताला के ज़िक्र के अलावा ज़्यादा कलाम न किया करो, क्योंकि अल्लाह ताला के ज़िक्र के अलावा कलाम की कसरत दिल को सख्त कर देती है। और लोगों में अल्लाह ताला से सबसे ज़्यादा दूर वो शख्स होता है जिसका दिल सख्त हो। तो दिल सख्त नहीं होना चाहिए। देख रहे हैं आप, अल्लाह तबारक व ताला से लोगों में सबसे ज़्यादा दूर कौन होगा? जिस शख्स का दिल सख्त होगा। तो दिल सख्त नहीं होना चाहिए, दिल में नरमी होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि जब तक हम जिंदा रहें, अल्लाह और उसके प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करते रहें और अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर लब्बैक कहते रहें, आनाकानी ना करें। और जब हमारा आखिरी वक्त हो तो हमारी ज़ुबान पर हो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।